Assalamu alaikum students, with the continuation of the play progress, first year students, I am going to start with it once again. In our previous lecture, we studied only two pages of the book, and now today we are going to read and at the same time having a full-fledged discussion in relation and in connection with the theme, and at the same time those questions related to it and the important quotations from your chapter or the play or the text. Students, I am going to read and discuss the play at the same time, including with text, and with the reference of text I am going to discuss the major theme of this play, The Progress, that is written by John Green Irvin. And just to give you the clear recap, I am going to share with you that Progress is ironically the writer, the playwriter Irvin has given it the ironical title. The basic title is very much ironical. How? Because it is not actually the progress, it is the deterioration, or it is the downfall of the civilization. On the name of civilization and on the name of advancement, in the warhoods, or you can say that in the war is not the name of the progress, but it is actually war is the name of progress. The play is about the horror of war, that the war has 1914, that was the period or era of the First World War, that created so much havoc, and at the same time it created a great devastation and destruction on the human beings, that was inflicted upon the human beings. Human beings ko war ke jo effects hain wo bahut bardasht karne pade, they had to bear the consequences, the so much dreadful consequences of the war. जो के स्टूडेंट्स, इसमें सिर्फ दो मेजर कैरेक्टर्स, नंबर वन ऑफ प्रोफेसर कॉरे एंड द सेकंड वन इज मिसेस मेल्डन. मिसेस मेल्डन एंड कॉरे, दे आर ब्रदर एंड सिस्टर, एंड यू नो दैट मिसेस मेल्डन, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट के मिसेस मेल्डन हैड बीयर्ड अ ग्रेट पर्सनल लॉस ऑफ द डेथ ऑफ हर सन Eddie in the war. Okay, now let's start from page number 208 and 214. In our previous lecture, students, we have only read thoroughly page number 206 and 207. ये pages मैं आपको इसलिए बता रही हूँ so that कि आप अपनी book को खोलें और book को उसके साथ tally करें. I am going to read it for you, और आपने इसको tally करना है book के साथ, so that each and every concept must be very much clear in your minds. तो अब आते हैं हम page number 208 पर. मैं read करने लगी हूँ और आपने जरा बहुत गौर से सुनना है. Corey dashed, well, you don't seem very excited about it, Mrs. Melton. Of course, I am glad it's success. और स्टूडेंट, इसका जो बैकग्राउंड है, प्रीवियस जो इसका नॉलेज है वो आपको पता चल रहा होगा कि मिसेस मेल्टन और कॉरी के दरमियान में एक डिस्कशन चल रही थी इन रिलेशन टू द वॉर, और वो बता रही थी भाई को कि आप नहीं आए, यू हैवंट कम, कि शी वॉज एज शी वॉज वेटिंग फॉर हिम. मिसेस मेल्डन, ऑफ कोर्स आई एम ग्लैड इट्स सक्सेस, हाँ मैं बहुत खुश हूँ कि बहुत बड़ी कामयाबी है. हेनरी, वट एवर इट इज़, बट यू सी यू हैव नेवर टोल्ड मी एनी थिंग अबाउट इट. कॉरी, नो दैट्स ट्रू, आई हैव ऑलवेज बिलीव्ड इन कीपिंग सीक्रेट्स टू माई सेल्फ. मैंने यहाँ पर भी आपके लिए कुछ पॉइंट्स लिख रखे हैं, दैट इज़ प्रिंसिपल ऑफ प्रोफेसर कॉरे ऑफ कीपिंग सीक्रेट्स टू हिमसेल्फ, दैट इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट. वाई, ये जो इन्वेंशन है, इन्वेंशन ऑफ अ डेडली वेपन, दैट इज़ अ बॉम्ब, दैट मिस्टर कॉरे, प्रोफेसर कॉरे इज गोइंग टू सूनर और लेटर ही विल बी सक्सेसफुल इन हिज एक्सपेरिमेंट दैट इज गोइंग ऑन इन हिज रूम एंड ए स्टडी रूम. सीन आपने पढ़ा था ना, आप मेरा सेकेंड लेक्चर इस प्लेस से रिलेटेड देखिएगा, उसमें मैंने सीन में एक्सप्लेन कर दिया है कि वेयर इज गोइंग टू एक्सप्लेन, वेयर इज गोइंग टू डिमॉन्स्ट्रेट हिज, यू कैन से हिज एक्सपेरिमेंट ऑफ द प्रिपरेशन ऑफ द डेडली वेपन.
तो वो सीक्रेट वेपन अपनी बहन को बता रहा है कि सीक्रेट्स मैं अपने आप तक रखता हूँ, आई कीप माई सीक्रेट्स टू माई सेल्फ. और हिज सिस्टर इज़ वेरी मच एस्टॉनिश्ड कि व्हाट टाइप ऑफ सीक्रेट ही इज़ टॉकिंग अबाउट. पर एब्स के बहुत बड़ा सीक्रेट है, बट शी नोज दैट हर ब्रदर इज़ अ साइंटिस्ट एंड ही इज़ क्रेजी अबाउट हिज एक्सपेरिमेंट्स, दैट्स वाई. और वो बताना चाह रहा है कि सक्सेसफुल इन्वेंशन है, एक्चुअली इट इज़ नॉट अ सक्सेसफुल इन्वेंशन, एक्चुअली इट इज़ द मो इट इज़ अ फेलियर ऑफ द ह्यूमैनिटी, एक्चुअली इट इज़ अ फेलियर ऑफ द नॉलेज, इट इज़ अ फेलियर ऑफ द साइंटिफिक इन्वेंशंस. वाई? बिकॉज इट विल डिस्ट्रॉय ईच एंड एवरी एनिमेट थिंग और लिविंग थिंग ऑन दिस ब्यूटिफुल अर्थ एंड यूनिवर्स विद इन सोर्स विद इन मिनट्स. मीन्स के मिनट्स में सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाएगा ड्यू टू दिस डेडली वेपन. ओके, नाउ कम टू वर्ड्स अगेन, पेज नंबर 208 पर आ जाइए बच्चों. अच्छा, यहाँ पर वो बताना चाह रहा है कि दैट्स माई प्रिंसिपल. ये मैंने आपको बता दिया कि उसका ये प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल ऑफ प्रोफेसर कॉरी ऑफ कीपिंग सीक्रेट्स टू हिमसेल्फ, कि वो अपने राज अपने तक रखता है. दैट्स वाई ही सेज दैट दिस इज अ सक्सेस, दिस इज दिस इज एक्चुअली हिज रियल सक्सेस स्टोरी इन हिज वर्ड्स, उसके अल्फाज में. हम ये नहीं कह रहे कि ये वाकई रियल में उसकी कामयाबी है, नहीं, एक डेडली वेपन बनाना कहाँ की कामयाबी है. द सीक्रेट ऑफ सक्सेसफुल इन्वेंशन चार्लेट इज रेटिसेंसल बट नाउ आई कैन टेल यू बट इट इज द कॉम्पोनेंट पार्ट्स आर स्टिल माई सीक्रेट एंड विल रिमेन सच अंटिल आई कैन गेट अ बाइंडिंग ऑफर फ्रॉम सम गवर्नमेंट. अगेन उसकी यहाँ पे ग्रीड एंड जो लालच है ना बच्चों, यहाँ पे सामने है. वाई इज इट अ गवर्नमेंट मैटर, ये क्वेश्चन ये हमने इसका डायलॉग का एक हिस्सा लिया है. इज इट अ गवर्नमेंट मैटर? नो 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 नो, इट्स नॉट अ गवर्नमेंट मैटर. ही थिंक्स दैट इट इज़ अ गवर्नमेंटल मैटर. वाई? बिकॉज ही इज इन सर्च इन नीड ऑफ सम फेवर फ्रॉम द गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट. ही थिंक्स और ही एक्सपेक्ट्स, उसके एक्सपेक्टेशंस है कि जो ये डेडली वेपन बना रहा है, इस एक्सपेरिमेंट के बाद में उसके गवर्नमेंट कुछ प्राइज देगी, कुछ सर्टिफिकेट्स देगी, कुछ अवार्ड्स. द गवर्नमेंट विल अनाउंस सम अवार्ड्स एंड एट द सेम टाइम द गवर्नमेंट विल ऑल्सो अप्रिशिएट हिम, मेक सम अप्रिसिएशन फॉर हिम. बट इज ही रॉन्ग, द क्वेश्चन अराइजेज, इज ही रॉन्ग ऑन गवर्नमेंटल पार्ट, कि क्या गवर्नमेंट. यहाँ पर एक और एलिमेंट हमारे सामने प्ले का आता है, द वॉर प्लानर्स, द पीपल, द डेडली पीपल, डेडली इन दिस सेंस दैट द पीपल हुज कॉन्शियस इज डेड, जिनका ज़मीर मर चुका है, द पीपल हु डोंट बॉदर अबाउट द सैंक्टिटी ऑफ द ह्यूमन लाइफ, इंसानी ज़िंदगी के तकद्दस की वो परवाह नहीं करते, ये वो लोग हैं. कौन है? दे आर द वॉर लवर्स, दे आर द वॉर ट्रेंडर्स. वॉर एक ट्रेंड बन चुकी थी 1914 यानी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में लोगों को नज़र आ गया था कि दैट इज़ अ बिजनेस, बिजनेस ऑफ द वेपन्स, जो वेपनाइजेशन का एक थीम और वेपनाइजेशन का एक कल्चर है, वो भी इस प्ले में हमें एक एलिमेंट में इन पेजेस में हमें पता चल रहा है. वाई? बिकॉज पीपल आर आफ्टर वॉर, दे लव वॉर. वाई? दे लव वॉर फॉर देयर बिजनेस ऑफ द वेपनाइजेशन, यानी कि अपने वेपन्स की, डेडली वेपन्स की बिजनेस के लिए. दे डोंट बॉदर अबाउट द पीस एंड द सॉलिडेरिटी ऑफ द ऑफ दिस यूनिवर्स, दिस अर्थ, दिस प्लैनेट्स, जो कि हमारा प्लैनेट है, इसकी सेंक्टिटी के बारे में नहीं सोचते. दे जस्ट डिस्कस अबाउट वॉर, दे जस्ट थिंक अबाउट द वॉर एंड दे जस्ट अबाउट द प्रोग्रेस ऑफ द डेडली वेपन्स डे बाई डे, जिस जिस दिन गुजरते जा रहे हैं. आज भी इवन हम भी ये कहें कि द प्ले वॉज रिटन ये 19th century, but even to the 21st century. आज हम 21st century में हम हैं, it is 2021, but still the love for the war of the people who are the lover of the wars, who are the war planners, still it exists. ये आपको question भी board में आ सकता है कि war के पीछे, war के love for the war and the craze for the war and you can say that the craze and the lust for the war, is it exist nowadays? Yes, it exists. Why? That's why itni zyada deaths ho rahi hain, itni zyada destruction ho rahi hai, itni zyada havoc hai, itni zyada havoc mein tabahi, destruction, the so much dreadful
एंड द इवेंटफुल, इसका क्या इवेंटफुल मीन, इसके क्या असरात, इसके क्या कॉन्सिक्वेंस है, ओनली एंड ओनली डेथ एग्जिस्ट आफ्टर वॉर. नाउ अगेन कम टूवर्ड्स द बुक. वो बता रहे हैं यहाँ पे कि गवर्नमेंट उसको कुछ देगी, मिसेस मेल्टन गवर्नमेंट, इज इट अ गवर्नमेंट मैटर. वो शी इज आयरोनिकल हियर कि क्या ये गवर्नमेंट का मैटर है. कॉरी, आई शुड थिंक इट इज. आई शैल ऑफर इट फर्स्ट टू द ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑफ कोर्स, बट इफ दे वोंट पे माय प्राइस आई विल ऑफर इट फॉर टू समबडी एल्स. अगेन यहाँ पर देखें, उसको कोई परवाह नहीं है कि उसके वेपन बनाने से कितनी डेथ्स होंगी, कितनी ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होगी, लेकिन वो कह रहा है मुझे अगर गवर्नमेंट पे नहीं करेगी तो मैं किसी और को ये सेल कर दूंगा. ठीक है, देन नो आई कॉन्ट टेक केयर ऑफ माई सेल्फ, बट देन वेन दे हियर वॉट माई इन्वेंशन इज दे विल जम्प एट इट. मिसेस मेल्डन विल दे, इट मीन्स कि वो कह रहा है कि मेरी इन्वेंशन इतनी स्ट्रांग है, प्रोफेसर कैरी कॉरी कह रहे हैं, तो गवर्नमेंट मुझे इसकी मुंह मांगी कीमत देंगी. मिसेस मेल्डन विल दे, कॉरी ऑफ कोर्स दे विल, दो यू आर क्वाइट जस्टिफाइड इन फीलिंग स्केप्टिकल अबाउट दैम. स्केप्टिकल मीन के डाउटफुल होना, ठीक है, इसका मतलब शक करना. इट वॉज वेरी हार्ड टॉप गेट दैम टू यूज टैंक्स इन द वॉर, वेरी हार्ड. दोज कैवलरी जनरल्स, कैवलरी जनरल्स का मतलब क्या है, यानी कि वो टैंक्स पर जो सवार जनरल्स थे, हैड टू बी फोर्स टू यूज दैम. दे ऑट टू बी हॉर्स नेकर्स इंस्टेड ऑफ सोल्जर्स. हॉर्स नेकर्स मीन कि यहाँ पर वो बता रहा है कि तुम्हें नहीं पता कि जंग में उन्हें कितनी प्रॉब्लम होती है सब कुछ यूज़ करते हुए. टैंक्स को यूज़ करना इतना आसान काम नहीं है उसके बकौल. एंड इन बट आई एम सॉरी शार्लेट, आई ऑट नॉट टू बी टॉकिंग अबाउट द वॉर टू यू स्पेशली टुडे. मिसेस मेल्डन, आई डोंट माइंड हेनरी, एंड आफ्टर ऑल द वॉर ऑफिस इज एंड द वॉर. कॉरी, नो दैट्स ट्रू. मिसेस मेल्डन, वॉट इज योर इन्वेंशन. हेनरी कॉरी, आह शार्लेट, there's something interesting to talk about. Hannah enters with tea tray. Hannah hears the tea, sir. Corey, damn, oh, all right, put it down there. Hannah arranges a tea tray in front of Mrs. Meldon. The professor, meantime, is back at his table and his retort and his formula. Now and again, he exclaims to himself, Mrs. Meldon, has everything been all right, Hannah? Hannah, yes, ma'am, Gage. The gardener brought up the wreath you ordered for the War Memorial, ma'am. I have got it in the kitchen now. Shall I fetch it for you? यहाँ पर War Memorial का मतलब क्या है? War Memorial order Mrs. Meldon ने दिया था. Why? Why Mrs. Meldon has given the order for the War Memorial? You know कि earlier हम discuss कर चुके हैं कि Mrs. Meldon का only इकलौता एक only and only son Eddie has been died, has lost his precious life इन द वॉर. एक बॉम्ब शेल की वजह से वो उसका बॉडी जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो गया था. एंड मिसेस मेल्डन नोज द फैक्ट वेरी वेल. और वो उसकी एनुअल जो उसका दिन है वॉर मेमोरियल के लिए फ्लावर्स जो हैं बुके शी हैज़ ऑर्डर्ड फॉर इट, और है ना वो लेकर आ गया है. नाउ कम टूवर्ड्स नेक्स्ट पेज. पुट इट डाउन देयर. Hannah arranges the tea tray in front of Mrs. Meldon. Mrs. Meldon, has everything been all right, Hannah? Hannah, yes, ma'am. कि वो जो आपने फ्लावर मंगवाए थे वो आ गए हैं. And then Hannah, having finished with the tea table, goes out. Mrs. Meldon, come and have your tea, Annie. Henry, Corey, all right. But he doesn't stir. लेकिन वो stir में movement नहीं करता, हरकत नहीं करता. Mrs. Meldon, come along, Henry. अब वो कह रही है कि आओ Henry. Corey, all right in a minute. तो ये चीज़ें बता रही हैं कि how much he is busy in his so-called work. Then Mrs. Meldon, your tea will get cold if you don't come now. वो बता रही हैं कि भाई तुम आओ चाय पियो. But Corey जो है ना getting up and coming to the tea table, oh how women do fuss. ये important है line बहुत ज़्यादा. How women do fuss. It means के हमें ये we come to know that he has no such type of strong affiliation with his sister even. उसकी अपनी बहन के साथ भी इतनी स्ट्रॉन्ग एफिलिएशन नहीं है. दिस शोज दैट व्हाट टाइप ऑफ पर्सनैलिटी ही इज. उसकी पर्सनैलिटी बहुत अलूफ है. अलूफ मीन, ये लफ्ज़ मैं यहाँ पे लिख रही हूँ बच्चों आपके लिए, अलूफ मीन बहुत सेपरेट रहने वाला, बहुत ही अलग से रहने वाला. ही इज़ अ डिजर्टेड पर्सनैलिटी.
डिजर्टेड पर्सनैलिटी मीन बहुत ही अकेले रहने वाला, सुनसान जगह पे रह रहा है, तन तनहा यानी कि लोनली, बट ही डजंट हैव एनी टाइप ऑफ फीलिंग्स. और वो विमेन को, अपनी बहन को, इसीलिए यहाँ पर ही कंडेम्स. वाई कंडेम्स? बिकॉज कि वो कह रहा है कि ये फीमेल जो है ना, दे आर ऑल द टाइम इन्वॉल्व इन सेंटीमेंट्स एंड दे आर द वेपन ऑफ सेंटीमेंट्स. और सेंटीमेंट्स की वजह से, ड्यू टू फीलिंग्स, वो कह रहा है कि एक्सपेरिमेंट्स और जो वर्ल्डली वेपन्स हैं ये कभी प्रिपेयर नहीं हो सकते. एंड इट मीन्स के ही इज़ एन इमोशनलेस पर्सन, बेहिस पर्सन है, सेंसलेस पर्सन है. वाइल इवन ही डजेंट केयर फॉर द इमोशंस और द सेंटिमेंट्स ऑफ हिज बिलव्ड सिस्टर. नाउ कम टूवर्ड्स अगेन द पेज 209, सॉरी, नो कैपेसिटी फॉर कंप्लीट इम्पर्सनल डिवोशन. ही सेज फॉर द प्रिपरेशन ऑफ अ डेडली वेपन क्या ज़रूरत है? इम्पर्सनल डिवोशन. इम्पर्सनल डिवोशन मीन्स, यहाँ पर इम्पर्सनल डिवोशन का मतलब है दैट अ पर्सन, दैट अ साइंटिस्ट जस्ट लाइक हिम मस्ट बी हैविंग इम्पर्सनल डिवोशन, मस्ट बी फुल ऑफ इंटेलेक्चुअल पावर एंड दैट देर मस्ट बी एनी टाइप ऑफ इमोशंस और फीलिंग्स इन्वॉल्व. जब तक फीलिंग्स है एक पर्सन हार्डवर्क नहीं कर सकता. नाउ कम टूवर्ड्स अगेन पेज नंबर 209. बिकॉज दे विल नॉट फोरसेक एवरीथिंग एंड फॉलो वेल वट एवर इट इज़ वेरी ऑड टू बी फॉलोइंग. हैना रिटर्न्स कैरिंग अ बंच ऑफ फ्लावर्स. अब हैना फ्लावर्स लेकर आ गया है और मिसेज मेल्टन, आई शेल टेक इट डाउन देयर आफ्टर टी, विल यू कम विद मी. वो कह रही है कि अच्छा, क्या तुम मेरे साथ चलोगे कि मैं ये फ्लावर्स जो है वो लेके चलूँ. कॉरी, आई वुड लाइक टू ऑफ कोर्स, बट आई रियली मस्ट फिनिश अप दीज थिंग्स. मिसेज मेल्टन कह रही है, वेरी वेल हेनरी टू हैना, थैंक यू हैना, आई विल कीप द फ्लावर्स हेयर. एग्जिट हैना चला जाता है. और मिसेज मेल्टन टू हर ब्रदर, दे आर वेरी ब्यूटीफुल आंट दे हेनरी. कॉरी, ओ येस, क्वाइट नाइस, यू नो चार्लेट, दिस इन्वेंशन ऑफ माइंड. मिसेज मेल्टन, विल यू हैव सम मोर टी हेनरी. कॉरे, वेगली वेगली, बड़े फजूल से तरीके से, मीन्स के बहुत ही एमलेसली, कोई जहन उसका जो है ना माइंड में कंसिस्टेंसी नहीं है. टूवर्ड्स हिज सिस्टर, देन डेफिनेटली येस, हाफ अ कप. ही एंड्स अप द कप टू हर और फिल्स इट एंड रिटर्न्स टू हिम वाइल द फॉलोइंग स्पीचेस आर अटर्ड. मिसेज मेल्टन, विल इट अबॉलिश वॉरफेयर? शी इज सच एन इनोसेंट वुमेन. मिसेज मेल्टन की बात सुने, शी इज सच एन इनोसेंट वुमेन एंड इनोसेंट मदर है, इतनी इनोसेंट सिस्टर है, दैट के शी डजंट नो कि हाउ मच क्रूशल टाइम शी इज फेसिंग एंड एट द सेम टाइम हाउ मच सेंसलेस हिज हर ब्रदर इज. और वो कह रही है, बेचारी क्वेश्चन कर रही है कि जो तुम डेडली वेपन बना रहे हो, क्या इससे जंग एबॉलिश हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी? विल इट एंड अप? शी इज सच एन इनोसेंट वुमेन. इनोसेंस की आप यहाँ पे देखें उसकी क्या इंतहा है. देन कॉरी कह रहे हैं, एबॉलिश वॉर? क्या जंग खत्म होगी? माई डियर चार्लेट, डोंट बी चाइल्डिश, बेवकूफ़ों वाली बातें मत करो. मिसेस मेल्टन, आई एम वेरी इंटरेस्टेड इन दैट सब्जेक्ट. वो कह रही है, मुझे भी दिलचस्पी हो गई है तुम्हारे सब्जेक्ट में जो तुम काम कर रहे हो. एंड इन दैट सब्जेक्ट इट सीम्स टू बी मोर इम्पॉर्टेंट देन एनीथिंग इन द वर्ल्ड. हेनरी, यू डोंट रियलाइज हाउ डीपली वुमेन लाइक मी टू फील अबाउट दिस ऑर्गेनाइज बुचरी ऑफ बॉयज. दीज लाइन्स आर वेरी मच इम्पॉर्टेंट. ऑर्गेनाइज बुचरी ऑफ बॉयज. बुचर्स, आप लोग सुना है ना नाम बुचर्स, किसको कहते हैं? कसाब को. यानी कि अ पर्सन हु बुचर्स, यानी कि ज़िबहा करता है, ठीक है, बुचर्स. और वो कह रहे हैं ऑर्गेनाइज बुचरी ऑफ बॉयज. ये टोटली आयरोनिक है और ये दिस इज द ट्रुथ ऑफ द वॉर. ये जंग की सच्चाई है एंड दिस रिफ्लेक्ट्स मेजर थीम ऑफ द लेसन. हमारे सामने ये लेसन थीम, मेजर जो है ना इम्पोर्टेंट थीम हमारे सामने आ रही है बच्चों, कि ऑर्गेनाइज्ड है वॉर, इज़ नॉट अ फैसिनेशन. इसका माइंड से कोई ताल्लुक नहीं है, ये फैसिनेशन नहीं है ये, बल्कि ऑर्गेनाइज्ड पैटर्न पे बॉयज को. देन द हु आर द बॉयज? द यंग सोल्जर्स. नाउ लुक एट मी, आई हैड अ हस्बैंड एंड सन व्हेन द वॉर बिगेन, आई हैड नीदर व्हेन इट वाज ओवर. कह रही है कि मेरा एक शौहर था, एक बेटा था, लेकिन जब वॉर ख़त्म हुई तो मेरा कुछ भी नहीं रहा. आई हैड नथिंग लेफ्ट टू मी.
I and neither when it was over, I am most lonely woman, cruelly alone. Corey. Little and white by word seems to him sentimental on one string. I know, of course, that the war hits you very badly, Charlotte, which, what with Eddie being killed and Tom beginning to death so badly. Mrs. Meldon, Tom died of broken heart. Tom is the husband. Mrs. Meldon, that may sound sentimental and unscientific to you, but it's true. I sometimes wonder why I was not granted the mercy of death, why I should be compelled to live on alone. She is poor woman. She is feeling ke why wo akeli kyun reh gayi hai. Jung ke baad, why she is living all alone and facing the deadly effects of the war. That may sound sentimental and unscientific to you. You are not a good substitute for a son, Henry. ये dialogue Mrs. Meldon ने तब बोला है जब Henry ने कहा है कि am I not present with you? क्या मैं तुम्हारे पास नहीं हूँ? I am your brother, only brother. And she says कि you are not a good substitute for a son, Henry. Henry, तुम एक अच्छे बेटे की जगह कभी नहीं ले सकते because you are over scientific. You are over scientific, and love of a mother is not a matter of science and intellect. It has nothing to do with the deadly weapons and the scientific inventions. Mother ki love, it is unique, and secondly, she is so much. She's so much sad, and her heart is full of the sweet memories of her husband and the son. Then she says, Mrs. Meldon, I shall take it down there after tea. Will you come with me? ये वाली बात उसकी बड़ी important है कि she needs a company of her brother. Corey, a little annoyed by what seems to him sentimental on one string. I know, of course, but the war hit you very badly. Then Mrs. Meldon, you are not a good substitute for a son, Henry. Corey, well, no, I suppose not, but still there is no need for despair. Let me tell you about my invention. He puts down his cup and explains. Mrs. Meldon, will you have some more tea? Corey kare, no thanks. No, Charlotte, when I say that war ought to be revolutionized, I mean that it ought to be made more expeditious. Now, students, ये दोनों dialogues बहुत important है. They are by Henry. War ought to be revolutionized. Revolutionized mean कि war में changes होना जरूरी है. He thinks के war is the name of the other name of the revolution. War में upgradation. He needs an upgradation in the warheads. Warheads का मतलब है जंग के जो आलात हैं, weapons हैं. He is working on the revolutionary changes, scientific revolutionary changes on the warheads. यानी कि वो चाह रहा है कि war में revolution आए, तो तभी ridiculous period of wars 5 years perfectly it ought not to have lasted more than 5 weeks. This line is very much important by Henry. Why? इसके मुतालिक question भी आ सकता है. 5 years तक students फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो है वो ऑलमोस्ट 5 years तक लास्टेड रही, जारी रही. बट ही थिंक्स के व्हाट अ रिडिकुलस थिंग इट इज कि 5 years तक ये जारी रही. इट हैज़ टू बी लास्टेड मोर देन 5 वीक्स. वो कह रहे हैं अगर मेरी इन्वेंशन उस वक्त सामने आ जाती एंड इफ द पीपल हैज़ टू यू प्रैक्टिस एंड द जनरल्स हैव टू यूज, इफ दे हैड यूज्ड माय इन्वेंशन of a deadly weapon, the war must have ended within 5 weeks. How cruel he is, how so much senseless and brutal he is. It is the extreme limit of the brutality. Zulm ki kitni intaha hai, how much brutal he is. That the on the name of progress, what he is saying, he is saying that what the war has done in 5 years, it has to be done within 5 weeks. यानी कि जो 5 साल में डेथ्स हुई हैं वो 5 हफ्तों में ख़त्म हो जानी चाहिए थी.
so much critical progress, so much critical about his warhead, what he is going to do on the name of the scientific invention. Now come towards next page, that is page number 211. Mrs. Meldon, if Eddie had been a statesman, he would not have gone to the war. He would have compelled some other persons to go. Corey, oh no, oh now don't be bitter, Charlotte, don't be bitter. ये मैंने ऊपर बच्चों लिखा है, don't be bitter, Charlotte, don't be bitter. Why bitter? She is bitter because she has lost her son and husband. Corey, oh now, don't be bitter, Charlotte, don't be bitter. Mrs. Meldon, my dear Henry, I am beyond being bitter. Do you know what I discovered today? Corey, no. Mrs. Meldon कह रही है कि यू नो आई एम आई हैव नेवर रियली नो हाउ एडी डाइड एंड आई फाउंड आउट टुडे. वो कह रही है मुझे आज पता चला है. आई विश यू वुडंट थिंक सो मच अबाउट इट. मिसेस मेल्टन कह रही है कि विद सडन पैशन आई मस्ट थिंक अबाउट इट. आई कैंट हेल्प थिंकिंग अबाउट इट. आई मेट अ यंग मैन इन टाउन टुडे हु हैड बीन इन द सेम बटालियन एज एडी एंड ही टोल्ड मी. एक यंग मैन ने उसे बताया कि उसके बेटे की डेथ कैसे हुई. और कॉरी पीपल पीपल ऑट नॉट टू टॉक सो मच अबाउट द वॉर. वो कह रहे हैं लोगों को जंग के बारे में इतनी फजूल बात नहीं करनी चाहिए. मच बेटर फॉरगेट अबाउट इट. अच्छा है जो हो गया है उसके बारे में उसको बाद में भूल जाए तो बहुत ही बेहतर होता है. और मिसेस मेल्टन कह रही हैं कि रिकवरिंग हर्सल, यू रिमेंबर द ओसीओ ऑफ द बटालियन रोड टू मी एंड सेड दैट एडी हैड बीन किल्ड बाय अ पीस ऑफ शेल एंड दैट ही हैड बीन बरिड बिहाइंड द लाइन समवेयर. अब वो बता रही हैं कि उसके बेटे की डेथ कैसे हुई थी और इस सीन में कि वो कैसे जो है वो बेचारा उसको कहाँ दफनाया गया था. हाउ ही वॉज बरीड. कॉरी, यस आई रिमेंबर मिसेस मेल्डन, दैट कम्फर्टेड मी वेरी मच. इट मेड थिंग्स इजियर टू थिंक दैट ही वॉजंट म्यूटिलिएटेड. वो कह रही है कि वो कत्ल तो हुआ. दैट एवर व्हेन ही वॉज किल्ड ही वॉज स्टिल माई डियर एंड ब्यूटिफुल बॉय अ सोल्जर बड़ी बाई सोल्जर इन अ सोल्जर्स ग्रेव. कि वो मेरा एक प्यारा बेटा था और वो कहाँ दफनाया गया उसको एक और सोल्जर की ग्रेव में. बट ही वॉजंट बरिड हेनरी. कॉरी, वॉजंट ही बरिड. मिसेस मेल्डन, नो देर वॉज नथिंग टू बरी. वो कह रही है कि उसकी डेड बॉडी ही नहीं थी कि जहाँ उसको दफनाया जाता. द शेल केम एंड गेट देयर वॉज नथिंग. वहाँ पर कोई उसका फ्लैश नहीं था, कोई बोन्स नहीं थी. वाई के बॉम्ब के शेल ने. डोंट यू थिंक दैट इज हॉरिबल हेनरी. देर वॉज नो डिसेंसी इन हिज डेथ. उसकी डेथ में कोई डिसेंसी नहीं थी. ओ माई गॉड यू टेल मी टू टेक अ ब्रॉड व्यू अबाउट दैट माई सन दैट वुड बी इन अ लिटिल शैलो ट्रेंच. शैलो ट्रेंच में उसकी खंदक में थोड़ी सी गहरी खंदक थी जहाँ पर उसका बेटा जो था वो बैठे हुए थे. और वो अपोजिट साइड से जब अटैक हुआ तो उसको बॉम्ब लगा. बॉम्ब शेल की वजह से वो हिज बॉडी वॉज शैटर्ड इन टू पीसेज. और उसकी बॉडी नहीं थी. और उसको किस चीज़ को बरिड किया गया? जस्ट चंद हड्डियों को दफन किया गया. एंड ये तमाम सीन है बच्चों दैट इज टेलिंग अस अबाउट किस एक सोल्जर की कितनी ड्रेडफुल लाइफ होती है एंड हाउ मच द लाइफ ऑफ अ सोल्जर इज इन डेंजर. Then the professor goes on his table and sits down before his papers and retorts. ये लाइन शो करती है पेज नंबर 212 पर. ये लाइन जो मैंने पढ़ी है ये आपको शो करेगी कि हाउ मच क्रूअल ही इज एट हार्ट एंड हाउ मच ब्रूटल ही इज एट हार्ट. ही इज सच अ सेंसलेस पर्सन कि अपने नेफ्यू की डेथ की ट्रेजिक डेथ की डिटेल सुन के भी ही इज नॉट हिज नॉट हिज हार्ट नेवर शैटर्स एंड एट द सेम टाइम He is not pathetic for his only and only beloved and beloved sister. Mrs. Meldon के आगे डायलॉग हैं बच्चों एंड देन कॉरे साहब के कि he thought I knew what is your invention. कॉरे, I will tell you another time. Mrs. Meldon, I would like to know now something to make war more expeditious. एक्सपेडिशियस का मतलब है कि वो चाह रहा है कि जंग को बहुत ही ज़्यादा. ये मैंने यहाँ लाइन लिखी है दैट इज़ वेरी मच इंपॉर्टेंट कोटेशन
जो कि आप अपने आंसर में भी, नेक्स्ट लेक्चर्स होंगे ना बच्चों, उस पर मैं आपको बताऊंगी कि आपने आंसर में ये कोटेशंस कैसे ऐड करनी है. समथिंग टू मोर एक्सपेक्टिशियस अबाउट वॉर, ही नीड्स के वॉर में कुछ इन्वेंशन, न्यू इनोवेशन होनी चाहिए. इन द इट मीन्स के हाउ क्रूश हाउ अ पर्सन ही हाउ व्हिच टाइप ऑफ अ पर्सन ही इज, कि वो वॉर में इनोवेशन ढूंढ रहा है. He thinks कि वॉर में इनोवेशन deadly weapons की प्रिपरेशन में होनी चाहिए. ओके, नाउ कम towards पेज नंबर 213. ओके, क्लॉरी के डायलॉग बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, पेज नंबर 213 पे, कि रियली शार्लेट दिस इज द मोस्ट ह्यूमैनिटेरियन इन्वेंशन. आई डोंट बिलीव माइंड यू दैट वॉर्स विल नेवर एंड. वो कह रहे हैं कि वॉर्स तो कभी ख़त्म नहीं होगी. नो, वी आर ऑल टुगेदर टू ह्यूमन बींग्स. So the only thing to do then is to make war so horrible that no nation will engage in one unless absolute driven to it. He is saying this is the greatest fact. War lovers hain is duniya mein aaj bhi, ke log chahe ya na chahe, war will remain, war will be there, war ki existence rahegi. That's where I come in. I am going to make war horrible, really horrible. मतलब वो चाह रहा है कि वॉर को वो मज़ीद हॉरिबल करना चाह रहा है. बच्चों पेज नंबर 214 पर आ जाइए, वहाँ पर शार्लेट ने, कॉरी ने कुछ हमें रेफरेंस दिया है, उसका मैं ये रीड आउट कर रही हूँ आपके लिए, कि ये रेफरेंसेस बेटा रशियन वॉर से रिलेटेड है, कि रशियन जापानीज जस्ट द वे द जापानीज डिक्लेयर्ड वॉर ऑन रशियंस बाय ब्लोइंग देयर शिप्स टू पीसेस. ये वर्ल्ड वॉर फर्स्ट की बात हो रही है, कि कैसे रशियंस और जापनीज में वॉर हुई थी. ओनली आर्स विल बी मच मोर इफेक्टिव देन दैट. वो कह रहे हैं कि जापनीज ने जिस तरह रशियंस को डिस्ट्रॉय किया, उनके शिप्स को डिस्ट्रॉय किया, हमारी वॉर इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी, हम इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमारा वेपन काम करेगा. द जापनीज ओनली सैंक अ फ्यू शिप्स, वी विल अटरली ऑब्लिटरेट द होल सिटीज. ऑब्लिटरेट मैंने अंडरलाइन किया है, दैट मीन्स फिनिश अप, एंड अप, फिनिश कर देना, जिसको उर्दू में कहते हैं ना सफ़ा हस्ती से मिटा देना, जस्ट कम्प्लीटली वाइप आउट करना, दैट मीन्स ऑब्लिटरेट. ही वॉन्ट्स वट ही वॉन्ट्स, ही वॉन्ट्स टू ऑब्लिटरेट थाउजेंड्स एट वॉन्स, थाउजेंड शिप्स, थाउजेंड ह्यूमन बींग्स, वट एवर द थाउजेंड सिटीज एट वॉन्स एट इन वन मिनट. दिस इज द ब्रूटल एक्शन ऑन हिज रिगार्ड. Mrs. Melton, yes, Corey, when this bomb falls, the explosion will devastate a wide tract, the district in which it fall, and at the same time will release a powerful spreading gas without color and smell, which spread over a wide area and poison every person who inhales it. They won't know they have inhaled it until they see their bodies rotting. उनके bodies भी rotting. Rotting क्या होंगे, कि जिस्म भी उनके टूट फूट जाएंगे, यानी कि rot ख़राब हो जाएंगे, destroy हो जाएंगे. And nothing will save them. Then with a single bomb we could wipe out the population of a city as big as Manchester. Single bomb, Charlotte. Mrs. Melton bet that would mean everybody. वो कह रही है कि मैन एंड वुमेन एंड चिल्ड्रन, उनका क्या होगा. और वो वहाँ पर कॉरी साहब कह रहे हैं कि येस आफ्टर नाउडेज देयर इज़ नो लॉजिकल डिस्टिंक्शन बिटवीन अ सिविलियन एंड अ सोल्जर. सिविलियन और सोल्जर में कोई फ़र्क नहीं है, मरना सब ने है. फॉर हिम इट इज़ सो मच ट्रिवियल थिंग, ट्रिवियल एक्ट है. After all, nowadays there is no logical distinction. What is the difference between the girl who makes munitions and the man who uses them in the trenches? यानी कि वो लड़की जो कि असला बनाती है किसी फैक्ट्री में, और वो आदमी जो कि सोल्जर है उसको यूज़ करता है. कह रहा है कोई फ़र्क नहीं है इनमें. और इट इज़ अ टेरिफिक थाट, कह रहा है बहुत बड़ी सोच है ये. बट दैट आई कैन सिट हेयर एट दिस टेबल विद अ फार्मूला रिटन आउट ऑन दोज शीट्स पेपर which will enable a few men to go up into the air and wipe out the whole city. और वो कह रहे हैं जहाज़ से जो एयरक्राफ्ट भी बनेगा उससे तमाम शहर जो है वो विद इन सेकेंड्स इट विल बी शैटर्ड, इट विल बी डिस्ट्रॉयड. बच्चों यहाँ तक हमारा पेज नंबर 208 से लेके 214 नंबर पेज तक आज हमने रीडिंग भी ली है और उसको डिस्कस भी किया है. कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे मैंने कोटेशंस लिखी हैं आपकी बुक से रिलेटेड, और ये चैप्टर्स हैं, इनमें से दे ऑल आर इम्पॉर्टेंट. ठीक है, ये फेडरल बोर्ड के हवाले से इंपॉर्टेंट मैंने इसलिए लिखी है कि 6 नंबर का सवाल है आपका कंपलसरी फुल फ्लज प्ले का. इसका जो नेक्स्ट पोर्शन होगा उसमें मैं इंशाल्लाह ताला
प्ले को एंड भी करूँगी, इसके एंडिंग वाले जो पोर्शन है वो भी पढ़ूँगी, और साथ में आपको इसके इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट लेसन में डिस्कस करूँगी। आपने करना क्या है कि सिर्फ जो जो मैंने पेज नंबर 7 बताया है इन क्वेश्चंस को भी लिखें अपने पास, एक रिकॉर्ड बनाएं, और साथ में बुक के साथ साथ मेरे साथ साथ पढ़ेंगे तो आपको प्रोग्रेस प्ले की बहुत अच्छी तरह से समझ में, यू विल कम टू नो, यू विल कम टू अंडरस्टैंड इट इन द बेस्ट पॉसिबल मैनर। ओके, अल्लाह हाफिज़।